सबने सुना होगा उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस हो सकता है, तो क्या यह सच है या सिर्फ एक मिथ? एमबीबीएस वाले को फॉलो करो और सच जानो। रियलिटी यह है कि अक्सर हम टेंशन या तो हैबिट में नकल्स ब्रेक करते हैं। साइंस कहता है यह सिर्फ जॉइंट के फ्लूइड में गैस बबल पॉप होने की आवाज है, और रिसर्च ने प्रूव किया है कि नकल क्रैकिंग और आर्थराइटिस के बीच में कोई लिंक नहीं। उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस नहीं होता, बस ज्यादा फोर्स से चटकाने से स्वेलिंग हो सकता है, पर डिसीज का रिस्क 0 है। तो साइंस फॉलो करो, मिथ्स नहीं।